উন্নত দেশে নির্মাণ কাজে ঝুঁকিপূর্ণ শ্রমে বা ফ্যাশন সচেতনদের কাছে এই জুতো রয়েছে আলাদা কদর। যুক্তরাষ্ট্র, কানাডা, ব্রাজিল, ইউরোপের বড় বাজার ছাপিয়ে জাপান, চীন, ভারত, অস্ট্রেলিয়া কিংবা এশিয়ার বিভিন্ন দেশ সহ বিশ্বের অর্ধশতাধিক অঞ্চলে এসব জুতোর চাহিদা বাড়ছে। গবেষণা বলছে 2026 সাল পর্যন্ত বিভিন্ন দেশে এমন জুতোর চাহিদা বাড়বে 6%। আজ বাত করেঙ্গে মেড ইন বাংলাদেশ কে বারে মে কে বাংলাদেশ না সিরফ গার্মেন্টস কে অন্দর বলকে দুনিয়া কে অন্দর बहुत ज्यादा नाम बना चुका है मुख्तलिफ चीजों में। गारमेंट्स के अंदर तो आपको पता है कि बांग्लादेश का एक बड़ा नाम है, बांग्लादेश एक बड़ा एक्सपोर्टर है और दुनिया में मेड इन बांग्लादेश गारमेंट्स की बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत ज्यादा मांग है। लेकिन आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं एक ऐसी प्रोडक्ट जिसने अब दुनिया में धूम मचाना शुरू कर दिया है और ये बांग्लादेश में मैन्युफैक्चर हो रही है, आलमी स्टैंडर्ड के मुताबिक बनाई जा रही है और आलमी सतह पे बहुत ही बड़ा नाम कमाने जा रही है। गारमेंट के बाद अगर जिक्र होगा तो इस प्रोडक्ट का होगा, आपने टाइटल और थंबनेल से देख लिया होगा। लेकिन मैं बात करने जा रहा हूं शूज के हवाले से, जहां पर आप देखें गारमेंट्स की चीजें इंसान पहनता है और ये जिंदगी की एक जरूरत है, तो दूसरे नंबर पे दुनिया के अंदर इंसानों की सबसे बड़ी जरूरत जो है वो सेफ्टी शूज हैं, शूज हैं और इसके अलावा शूज हैं, क्योंकि जूता हर कोई पहनता है, शूज हर कोई पहनता है। जो भी गारमेंट्स के कपड़े पहनेगा वो साथ शूज लाजमन पहनेगा। ये बांग्लादेश की एक बड़ी स्ट्रेटजी है, ये बांग्लादेश की एक बड़ी सोच है कि बांग्लादेश हर वो काम करना चाह रहा है जिसमें दुनिया की मांग को पूरा भी करेगा, आलमी स्टैंडर्ड को बरकरार भी रखेगा और दुनिया के अंदर मेड इन बांग्लादेश को आम भी करेगा। जैसे दुनिया के अंदर मेड इन बांग्लादेश गारमेंट की चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं, इसी तरह आपको दुनिया के अंदर बांग्लादेश के ब्रांड बांग्लादेश मेड इन बांग्लादेश शूज भी आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेंगे और आलमी स्टैंडर्ड के मुताबिक बांग्लादेश शूज की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर चुका है जो आलमी शोहरत हासिल करने जा रहा है। तो आज इसी हवाले से वीडियो है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी, 1 2 3 गो। আমেরিকান আর্মি, এফবিআই এজেন্ট, হংকং পুলিশ বা ফ্রেঞ্চ নৌবাহিনী যে জুতো পরে পৃথিবী দাপিয়ে বেড়াচ্ছে সেগুলো তৈরি হচ্ছে বাংলাদেশি শ্রমিকের নিখুঁত হাতে। অত্যাধুনিক প্রযুক্তির সহায়তায় সেফটি বা ফাংশনাল জুতোর বিশ্বখ্যাত ব্র্যান্ড ক্যাটারপিলার, টিম্বারল্যান্ড, ডক্টর মার্টিন, আরিয়াট বা ওলভারিন, এমন নানা ধরনের 4 লাখ জোড়া জুতো প্রতি মাসে তৈরি হচ্ছে চট্টগ্রামের গোল্ডেন চ্যাং শুজ কারখানায়। তাইওয়ান ভিত্তিক প্রতিষ্ঠানের চট্টগ্রাম ও কুমিল্লার 4টি কারখানায় বছরে তৈরি হচ্ছে 10 মিলিয়ন বা 1 কোটি জোড়া জুতো। বাহারি ডিজাইন, আলাদা মান ও আকারের এসব জুতোর কোনো কোনোটির দাম $300। মানে চট্টগ্রাম সিংসাংয়ে 6,500-এর উপরে শ্রমিক কাজ করে। আমাদের ব্র্যান্ডগুলোর কাছে আমরা খুব পরিচিত যে চট্টগ্রাম সিংসাংয়ে ভালো শুজ উৎপাদন করে কোয়ালিটি সম্মত। উন্নত দেশে নির্মাণ কাজে ঝুঁকিপূর্ণ শ্রমে বা ফ্যাশন সচেতনদের কাছে এই জুতো রয়েছে আলাদা কদর। যুক্তরাষ্ট্র, কানাডা, ব্রাজিল, ইউরোপের বড় বাজার ছাপিয়ে জাপান, চীন, ভারত, অস্ট্রেলিয়া কিংবা এশিয়ার বিভিন্ন দেশ সহ বিশ্বের অর্ধশতাধিক অঞ্চলে এসব জুতোর চাহিদা বাড়ছে। গবেষণা বলছে 2026 সাল পর্যন্ত বিভিন্ন দেশে এমন জুতোর চাহিদা বাড়বে 6%। উৎপাদনের বিকাশ ও নির্মাণ কাজের পরিধি বাড়ায় এখন বিশ্বব্যাপী ব্যাপক হারে বাড়ছে সেফটি শুট চাহিদা। 2023 সালে যার বাজার ছিল $11.6 বিলিয়ন তা 2033 সালে ধারণা করা হচ্ছে পৌঁছবে $23.6 বিলিয়ন। বিপজ্জনক কাজের পরিবেশের জন্য বিশেষ ও মজবুত ডিজাইনে তৈরি এই জুতো তৈরির কৃতিত্বে একটি উজ্জ্বল নাম এখন বাংলাদেশ, যার উদাহরণ চট্টগ্রামের কর্ণফুলী ইপিজেডের গোল্ডেন চ্যাং শুজ নামের এই শীর্ষ জুতা উৎপাদনকারী প্রতিষ্ঠান। তাইওয়ান ভিত্তিক জুতা উৎপাদনকারী প্রতিষ্ঠানটি 2008 সালে 2টি ইপিজেডে তাদের বিনিয়োগ করে। বর্তমানে এদেশে প্রতিষ্ঠানটির বিনিয়োগ $130 মিলিয়ন। মাত্র 14 জন নিয়ে যাত্রা শুরু করলেও এখন এখানে কাজ করছে 20,000 কর্মী। It's a source of pride of both Bangladesh and us. Our commitment goes behind business. We actually contribute to Bangladesh
to its economy, development, champion women's empowerment, and respect workers' rights. খারাপ আবহাওয়া, ধারালো দাহ্য ভারী বস্তুর থেকে সুরক্ষা সহ নানা কাজে বেশ নিরাপদ বাংলাদেশের তৈরি এই জুতো। ব্যবহার হয় যুদ্ধক্ষেত্র, নির্মাণ, উৎপাদন, তেল গ্যাস উত্তোলন, রাসায়নিক কারখানা সহ নানা শিল্পে, তাই তৈরির সময় নিশ্চিত করা হয় সর্বোচ্চ মান। আমাদের স্যাম্পল আমরা ফলো করি, এসওপি ফলো করি, আমাদের অর্ডার শিট ফলো করি, আমাদের চয়েস কার্ড ফলো করি, এই সবগুলো ফলো করে আমরা ওয়ান বাই ওয়ান, স্টেপ বাই স্টেপ প্রত্যেকটা মেশিন সেটআপ করি। গত অর্থ বছরে এই প্রতিষ্ঠান দেশের রাজস্ব আয়ে যোগ করেছে $300 মিলিয়ন। মেড ইন বাংলাদেশকে বিশ্ব দরবারে তুলে ধরার পাশাপাশি এখানকার অর্থনীতি ও নারীর ক্ষমতায়নে বেশ আগ্রহী প্রতিষ্ঠানটি। ফয়সাল করিম, এখন চট্টগ্রাম। तो जी व्यूवर, ये थी वीडियो और आपने देखा कि दुनिया के बड़े ब्रांड के जूते बांग्लादेश में बन रहे हैं और यूरोप की जरूरत को पूरा कर रहे हैं, भारत की जरूरत को पूरा कर रहे हैं, साउथ एशिया के अंदर भी कामयाबी के झंडे गाड़ चुके हैं बांग्लादेश के शूज। ये सेफ्टी के हवाले से बात करें, आलमी स्टैंडर्ड के हवाले से बात करें, तो बांग्लादेश के शूज जो हैं वो बड़े बड़े ब्रांड के टैग के साथ दुनिया में बिक रहे हैं। तो ये बांग्लादेश की बड़ी कामयाबी है कि पहले देखें तो गारमेंट्स के अंदर और आप देखें तो शूज के अंदर, जो गारमेंट्स पहनेगा वो शूज भी पहनेगा। ये एक बड़ी सोच है, बांग्लादेश की बड़ी स्ट्रेटजी है जिस पे बांग्लादेश काम कर रहा है। और ये जो बात की जाती है ना कि पाकिस्तान 10 साल पीछे रह गया बांग्लादेश से और बांग्लादेश के बराबर होने के लिए हमें 10 साल चाहिए, तो मैं आज लिख कर देता हूं कि बांग्लादेश आने वाले टाइम पे इतनी ज्यादा तेजी के साथ ग्रो करने जा रहा है कि आप यूरोप को भूल जाएंगे। अगर आप चाहेंगे ना कि आप यूरोप जाएं, आप अरब ममालिक में जाएं, तो आपके भाई, आपकी फैमिली मेंबर आपको कहेंगे कि यूरोप ना जाएं, अरब ममालिक ना जाएं, बल्कि बांग्लादेश जाएं, जहां पर आलमी स्टैंडर्ड की, आलमी ब्रांड की चीजें बनती हैं। और आने वाले टाइम पे आप देख लीजिएगा कि भारत भी बहुत पीछे रह जाएगा। आज देखे बांग्लादेश ने कई शोबों में पाकिस्तान ही नहीं बल्कि भारत को भी पीछे छोड़ दिया है। बांग्लादेश के एजुकेशन लेवल देखें, बांग्लादेश का हेल्थ लेवल देखें, बांग्लादेश के अंदर कॉलेजेस देखें कि आलमी सतह पे बांग्लादेश के डॉक्टर जा रहे हैं, बांग्लादेश की एजुकेशन को माना जा रहा है। MBBS डॉक्टर बनने के लिए हिंदुस्तान से, कश्मीर से, नेपाल से, भूटान से, हत्ता के साउथ एशिया के अलावा भी दीगर ममालक के बच्चे बांग्लादेश में MBBS डॉक्टर बनने के लिए आ रहे हैं। और आज दुनिया की एक बड़ी मंडी बन चुका है बांग्लादेश, और बांग्लादेश में आलमी स्टैंडर्ड की चीजें तैयार हो रही हैं, और यूरोप के बड़े बड़े ब्रांड जो हैं वो बांग्लादेश से अपने शूज, अपने जूते तैयार करवाने पर मजबूर हैं, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर आलमी स्टैंडर्ड को खूब फॉलो किया जाता है। और ऐसे स्टैंडर्ड जूते आपको कहीं नहीं मिलेंगे सवाए बांग्लादेश के। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।